नमस्कार दोस्तों, मैं अनंत वत्स आपका स्वागत करता हूं इंडिया के पहले साइंस चैनल पर विज्ञान आओ करके सीखें। नमस्कार, मैं आशीष चौधरी। विज्ञान से संबंधित खबरों में आपका स्वागत है। आज के समय में लोग बहुत ज्यादा हेल्थ कॉन्शियस हो गए हैं। लोग अपनी सेहत का ख्याल रखने के लिए कई तरह के उपयोग करते हैं। आज हम आपको ऐसे पौधे के बारे में बताने जा रहे हैं जिसका नाम है पुनर्वा। यह एक जंगली पौधा है जो कहीं भी उग जाता है। लोग अक्सर इसे घास या कूड़ा समझकर फेंक देते हैं। पुनर्वा का यह पौधा हमारी सेहत के लिए बहुत लाभकारी है। इसका खुलासा अमेरिकन जर्नल ऑफ फार्मास्यूटिकल रिसर्च में किया गया। शोध के अनुसार इससे गुर्दे के संक्रमण का खतरा कम हो जाता है। एक किडनी में 10 लाख इकाई होती है। नलिका उस छने हुए द्रव में से शरीर के लिए उपयोगी सोडियम, पोटेशियम व कैल्शियम को सोख लेती है। साथ ही व्यर्थ पदार्थों को मूत्र के रूप में बाहर निकाल देती है। क्या आप शिक्षक हैं, छात्र हैं और विज्ञान संचारक हैं और चाहते हैं कि आपके स्कूल, आपके गांव और आपके शहर की खबर चले हमारे चैनल पर और बनना चाहते हैं आप विज्ञान रिपोर्टर, तो संपर्क करें व्हाट्सएप पर 9358414442 या फिर मेल करें pvsuniverse@gmail.com पर। इस प्रकार की वीडियो या साइंटिफिक एक्टिविटीज से अपडेट रहने के लिए इस चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए।